7 10 7 17 7 24। कौन बात लगाओ यार, जनवे खाली मैं थोड़े पढ़ेगा। 2022 तक बता सकते हो? पूछिए सर, कोई डेट पूछिए। 21 जनवरी 2021 में क्या होगा? 21 जनवरी 2021 का कौन दिन है? हाँ, ये क्या बतावा तब यस कहा बीफ है यार। कैसे कैसे बताओ। 3 7 10 7 17 7 24 चाहे देख लिया। अच्छा, इतवार सोमवार मंगल बुध बीफर, कैसे यार बीफर तो जोड़ा ना 2021 में। पहले आ जाएगा, तू एक साल बकरा मैं सारे टीचर हम बतावा आपने कैलकुलेशन अच्छा है। 21 जनवरी फरवरी पूछे थे। जनवरी पूछे। 21 जनवरी 21 ना कैलेंडर आगे बढ़ा लिए तुरंत। गनवना सुनाया हो? अब का बैठ जाओ, कुर्सी बैठ जाओ मैडम। सब लोग खड़े हैं यहाँ पे, तब सुनाओ। बैठा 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 जाना ससुरारी पहुंच गया हाथ। कुर्सी उर्सी मिल गई, देखा। अब सुनावा। ये तो पहले भी आया था जब 21 जनवरी का कहीं देखा है गुरुजी? सर देखें 21 जनवरी का कौन है? 21 जनवरी 21 का बीफे बताया है। कौन दिन पड़ता है यार? एक कैलकुलेशन और जाने चाहिए। मैं सारे सर कैसे जोड़ा है? जब 3 जनवरी का इतवार। कैसे इतवार 3 जनवरी का आएगा? मन जाने था ना। कैसे कैसे आए है बतावा हमें। अब ऐसे कैसे 3 जनवरी का आएगा अपने आप है? अब बताओ बन कर। अच्छा ये बताओ, 2018 में 5 फरवरी को कौन सा दिन था? 2018 में 5 फरवरी को कौन सा दिन था? कंप्यूटर। अच्छा 2019 में 1 फरवरी को कौन सा दिन पड़ेगा? अरे तो सुख। छुट्टी करेगा। गनवना सुनाया। 2022 तक 2022 को 10 जनवरी को कौन सा दिन पड़ेगा? 2022 में सोमवार पड़ेगा। लेकिन भाई तो आज ट्रिक बताओ, कैसे जोड़ा? नहीं बता रहा है वो, बता नहीं रहा सर। ट्रिक बताओ यार, कैसे जोड़ा? बताया तो था अभी। नहीं, वो कह रहा है कि 3 जनवरी को इतवार पड़ेगा। अब पूछ रहे कैसे, तू बता ही नहीं रहा है। उसके उसी हिसाब से जोड़ के बता रहा है यार। ट्रिक बताओ कैसे बताए? हम लोग को सवाल लगाना है। यही सवाल आ रहा है हम लोगों को। ट्रिक बताओ कैसे पकड़ा कैसे जोड़ के निकाला था? पैसे धर तू तो बाबा हो गया है। बताओ। जैसा देखा, अगर 2 दिसंबर का इतवार जब रहा तो 2 दिसंबर का इतवार 2 7 9। रुक जा, हाँ 1 मिनट, तू बहुत सही कहा था। 2 + 7 हाँ 9 हाँ 9 7 16 9 7 16 16 7 23 16 7 23 23 7 30 23 इतवार जब 30 तो सोमवार 31 मंगल 1 बुध 2 बीफा 3 सुख 4 शनिचर 5 इतवार 6। तो अब 6 जनवरी का लिखबे 2019 में इतवार। तो बहुत जल्दी बता ले तो 1 मिनट में। हाँ वो याद बा। याद भाई बात, इसको कैलेंडर याद रख लिया। और कुछ याद ना करता है। और कुछ याद ना? कैलकुलेट कर 40 तक उल्टा या सीधा पहाड़ा अपन नाम बतावा तो स्पेलिंग बता दे। 40 तक का पहाड़ा, 40 का पहाड़ा सुनावा।
सीधा क्या उल्टा उल्टा सुना है। नहीं, सीधा सीधा 39 को 39 39 को 39 दुनिया 78 117 चौका 156 पंचे 195 छक्का 234 सत्तर 273 अट्ठे 312 नवा 351 धाम 390। यार तू कहाँ है? यार क्लियर है। कहाँ रही नहीं बाबा? तू अपने याद का तो आई अगर जे दरोगा रोगा में हर ज्ञान बहुत जनी आने आ रहे नहीं के खाली घरा वाले ना जाए दिहन है। और पढ़ा काहे ना है तू? तो जैसे यार भट्ट पढ़ा काहे ना? जमाने का तो घरा वाले नौका कटा दिहन है के जब लड़कवा परेशान करत रहन। तू है यही पूछा यही लड़का पूछा। ये सॉल्वर हो सकता है। अंग्रेजी का भी जानकार है। हाँ पूछे ना स्पेलिंग पूछे बता जितना पढ़ा है उस हिसाब से बहुत सही बता रहा है सब। कितने तक पढ़े हो? 5 कहाँ पढ़ते रहे? वो मिलैया बागी में 5 तक पढ़े है। प्राइमरी में? प्राइमरी रख नर्सरी रख? नर्सरी। तुम्हारे पिताजी का नाम है? अच्छे लाल मौर्य। उनके माता जी के? अम्मा का नाम ना जाने। अम्मा है ना? हाँ क्या भाई है तू? 4 है। तू छोटा कौन नंबर का है? वो हमसे बड़ा एक जने तब हम हमसे छोट 2 जने। ये बात तगड़ा यार। बताओ हाँ तू कैसा साल? तुम्हारा डेट ऑफ बर्थ कितना है? तुम्हारी जन्म तिथि कितना है? 2000। कितना 2000 याद ना है? नहीं 2000 में काम 2006 हाँ 2006 बोलो समोरी खमरी। हाँ 2000 तो सन महीना ना याद है? दिन महीना दिन पैदा भरे वो महीना ना याद बा उतना साल का। बताए ना है कि याद नहीं तू ना? काहे ना पढ़ता है? छोड़ दे लड़कवन के आदत से छूट गया कहाँ भाई? यार तू कहाँ है? लड़के उसको परेशान करते हैं। तो इसका दिमाग तो सही है। दिमाग सही ना दिमाग बिल्कुल सही है। दिमाग तो ठीक बोलना थोड़ा मतलब है। सही है वो सब दिमाग थोड़ा ना क्योंकि बुजुर्गों में सब जगह वैसे घूम रहा है। वही भाषा बोली जा रही है। है। तो रेडियो वाले उठा लिया तुमने। दादात है ये सब। हाँ? हाँ। ये सब जो गॉड गिफ्टेड है। गनवा ना सुनाया हो? अच्छा गाना सुना रखे क्या साल को हुई? गाना सुना 13 वाला। जब से चढ़ल भगोना प्राइमरी स्कूल में गई पढ़ाई चूल में ना घर से मैडम जी जब आवे साथ में उनके गोला लावे उनके ध्यान लगल बा स्वेटर के बिनाई में गई पढ़ाई चूल में ना जब से चढ़ल भगोना प्राइमरी स्कूल में गई पढ़ाई चूल में ना कि हम कौन महीना? इतना साल का है तो जन्म तिथि निकाल दे। और क्या? बहुत लगा। 3 जुलाई 2001 को कौन सा दिन था? 3 जुलाई 2001 2001 में ना जा पाई। 2020 2015 से 22 तक। 15 से 22 15 से 22 तक 15 से 22 तक पैदा हुआ है। कोई होगा ही नहीं, कोई होगा ही नहीं। 2022 में 25 दिसंबर को कौन सा दिन पड़ेगा? 25 दिसंबर का 2 मिनट जोड़त लागी था। 25 दिसंबर 2022 में कौन सा दिन था? जब 2 जनवरी अगले इतवार 30 आराम से पीछे से कांटेक्ट लगा रही 6 मार्च इतवार 27 इतवार 27 तो 3 अप्रैल एकरे माने 1 मई जब 1 मई ड्रामा हो गया ना। चुप रहा। 5 जून इतवार 26 बहुत जल्दी ज्यादा हो गए ना सब दिमाग डिस्टर्ब। नहीं वो कैलकुलेशन में लगा हुआ था। ये जनवरी से लेके मैम कहूँ 7 ऐड कर रहा है ये। जनवरी से हाँ 7 ऐड कर रहा है इसलिए टाइम लग रहा है इसको। जनवरी से हाँ और 2022 का पूछ भी लिए हैं वो एंड तक जा रहा है। आइए
तारीख का कहा रहे 25 इतवार। एकदम राइट बताया। देख लीजिए कैलेंडर देख लीजिए। अरे अभी देखे 2-3 बार देखे, बहुत ट्राई करते हैं। संडे है देख। 1-2 साल की इधर उधर पूछो तुरंत बताएगा बिना तुम कैलकुलेट। चलो बस करो, हो गया बहुत देर से